सकते हैं पावर कंट्रोल का काम चल रहा है। पावर कंट्रोल का इसमें ड्रेसिंग कर रहे हैं लोग अभी। इसको ड्रेसिंग करके लॉगिन करके टर्मिनेशन करना है भाइयों, आप देख सकते हैं। हमारा टूल्स बॉक्स रखा हुआ है, देख सकते हैं। यहाँ पे टूल बॉक्स रखा हुआ है, यहाँ पे मेरा बैग है, देख सकते हैं। देखिए इसमें सिस्टम क्या क्या दिया गया है, देख सकते हैं आप।